हेलो गाइस, मैं आज आपको स्पेस की कुछ प्लैनेट्स की आवाज़ सुनाने वाला हूँ। लेकिन गाइस आप बोलेंगे यार स्पेस में तो पूरी तरीके से वैक्यूम होता है, तो स्पेस में कोई प्लैनेट की आवाज़ कैसे ट्रेवल कर सकती है। तो गाइस वो मैंने बहुत ही ज़्यादा जुगाड़ करके ये आवाज़ें लाई है। ओह सॉरी, मैंने नहीं, साइंटिस्ट लोगों ने। तो गाइस साइंटिस्टों ने बहुत जुगाड़ करके ये आवाज़ रिकॉर्ड करी है। तो गाइस सब बिना टाइम पास के हम वीडियो को कर देते हैं स्टार्ट। तो गाइस सबसे पहले हम आवाज़ सुनने वाले हैं सन की। तो गाइस मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि हेडफोन जरूर लगा देना, बाद में मत बोलना कि यार मेरे को आवाज़ सुनाई नहीं आई, फिर से सुनाओ। तो गाइस वीडियो को कर दो एक लाइक एंड चैनल को भी करो सब्सक्राइब। तो हम वीडियो कर दे फटाफट से स्टार्ट। तो गाइस सुनो ये सन की साउंड। तो गाइस आपने इमेजिन भी नहीं करा होगा कि सन की साउंड इतनी ज़्यादा अजीब होंगी। ऐसा लग रहा है कोई बच्चा हूटर बजा रहा है यार। अब गाइस सन के सबसे पास वाले ग्रह यानी मर्क्यूरी की साउंड सुनने के लिए तैयार हो जाओ। तो गाइस लग तो बिल्कुल ऐसा रहा है ना कि मर्क्यूरी पे बहुत ही ज़्यादा हवा आंधी आ रखी है। तो गाइस अपने अपने बच्चों को बिल्कुल भी ना भेजे वहाँ पर, ठीक है। तो गाइस जोक सपाट अब सुन लेते हैं वीनस का साउंड। गाइस लग तो ऐसा रहा है कोई साइंटिस्ट गया था वीनस पे एंड गाइस वो वहाँ पर एक ट्रेन बनाकर आ गया एंड एक पायलट को छोड़ के आ गया, जब इतनी जमजम से हॉर्न बजाया जा रहा है कि मेरे को वापस अर्थ पे लेकर चलो। तो गाइस जोक सपाट अब सुन लेते अपनी धरती का आवाज। इस अर्थ की साउंड तो एक बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट साउंड लगी मेरे को, क्योंकि अर्थ पे इंडस्ट्रिया इतनी है ना, बिल्कुल सही उनकी आवाज़ आ रही है, खटर पेटर पता नहीं क्या। तो गाइस अब सुन लेते हैं अपने पड़ोस वाले की आवाज़। ओ सॉरी, पड़ोस वाले की नहीं, पड़ोसी ग्रह की आवाज़, ठीक है। तो गाइस मार्स पे तो कितनी ज़्यादा शांति है यार। एलोन मस्क को कोई बोलो कि लोगों को छोड़ के आओ वहाँ पर, थोड़ी तो हल्ला मचाएंगे वहाँ पर। तो गाइस अब सुन लेते हैं जुपिटर का साउंड। इससे शायद इतना अपना वजन संभला नहीं जा रहा है, तो ये सो गया है ग्रह। तो गाइस इसको हम ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर लेते, अब सैटर्न की आवाज़ सुन लेते हैं। तो गाइस यार इसकी आवाज़ कितनी ज़्यादा, ये कानों में कितनी ज़्यादा चुभ रही है। तो गाइस इसकी ज़्यादा देर आवाज़ हम नहीं सुन सकते। तो अब नेक्स्ट प्लेनेट की बारी है जिसका नाम है यूरेनस। तो गाइस मुझे इसकी आवाज़ से ज़्यादा तो इसका कलर अच्छा लगा यार, कितना प्यारा सा नीला अंडा लग रहा है ना ये। तो गाइस अब बारी है नेपच्यून की, उसकी आवाज़ भी सुन ही लेते हैं। इसकी आवाज़ थोड़ी अच्छी थी, एकदम शांत स्वभाव का प्लेनेट लग रहा है ये, बहुत ही ज़्यादा प्यारी आवाज़ लगी और इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो गाइस अब सबसे छोटे प्लेनेट यानी पिद्दू से प्लेनेट की तो क्या ही आवाज़ होंगी यार, लेकिन क्या फिर भी सुन ही लेते हैं।
अरे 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 हटो इसको, कोई बंद करो यार। तो गाइस देख लिया आपने, छोटा पैकेट बड़ा धमाका का परफेक्ट डायलॉग ये प्लूटो पे सेट करता है। तो गाइस आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बता देना, एंड इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव एंड फनी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब याद से कर देना। तो गाइस मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।